ब्लू जे दुनिया में पाए जाने वाले सबसे सुंदर और बुद्धिमान पक्षियों में से एक है। इन्हें आमतौर पर पूर्वी और मध्य अमेरिका के इलाकों में पाया जाता है। इनमें एक खास बात होती है, ये बाजों की आवाज़ की नकल कर सकते हैं, जिससे ये अपने दुश्मनों और शिकारियों से बच पाते हैं। इनके रंग बिरंगे पंख इनकी खूबसूरती का हिस्सा हैं। इनके पंखों का रंग नीला होता है, जिस पर सफ़ेद और काली पट्टियां मौजूद होती हैं, जो इन्हें काफ़ी आकर्षक बनाती हैं। इनका जीवन काल 7 से 26 वर्ष तक होता है और इनका वजन 70 से 100 ग्राम तक होता है। इनकी लंबाई 22 से 23 सेंटीमीटर तक हो सकती है। इसी तरह के नेचर से जुड़े और इंटरेस्टिंग वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।